अरे अंकल, आज कुछ ज्यादा मुंड में दिख रहे हो। लगता है कि आपका वीडियो भी वायरल हो रहा है। अरे हाँ बच्चों, मेरा एक और वीडियो वायरल हो रहा है, लेकिन मेरे बोलने से पहले तुम सब कैसे जान जाते हो कि मेरा वीडियो वायरल हो रहा है? अरे अंकल, हमने आपके चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है और हमें आपकी वीडियो देखने में बहुत ही मजा आता है। क्या बच्चों, सच में तुम लोगों ने मुझे सब्सक्राइब कर रखा है? तो आज मेरी तरफ से तुम सभी को फ्री में मैंगो आइसक्रीम खिलाऊंगा। तुम सब थोड़ी देर के लिए यही रहना, मैं जल्दी से मैंगो आइसक्रीम बनाता हूँ। अंकल, आप कितने अच्छे हैं जो अपने सब्सक्राइबर को फ्री में मैंगो आइसक्रीम खिलाना चाहते हैं। दोस्तों, इस अंकल के लिए इस वीडियो में 1 लाख लाइक कर देना। बच्चों, तुम्हारा मैंगो आइसक्रीम बनकर तैयार हो गया, अब तुम इसे खा सकते हो।